गणेशाय नमः। ओम श्री सरस्वत्यै नमः। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। ओम समस्त जन कल्याणे निरतं करुणामयं नमामि चिन्मयं देवं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं। ओम सदाशिवसमारंभां शंकराचार्यमध्यमां अस्मदाचार्यपर्यन्तां वंदे गुरुपरंपरां शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः श्रुतिस्मृतिपुराणानामालयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरं। ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयामदेवाः भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवागंसस्तनोभिः वशेम देवहितं यदायुः स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तारक्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांति शांति शांति। सो अद्वैतम अप्रमाणिकम, बिकॉज अद्वैतम इज अप्रमाणिकम, यू कैनॉट प्रूव, पूर्वपक्षी सेड, अपोनेंट सेज, एंड व्हेन द्वैत इज रिमूव्ड, अद्वैत इज नॉट प्रूव्ड, so you will reach and land in shunya. That is a opponent question. For this siddhanti answers, acharya answers, na rajju sarpadi vikalpanaya niraspadatvat anupattihi iti pratyuktam etat katham ujjivayasi iti aha rajjurapi sarpa vikalpasya aspada bhuta vikalpita eva iti दृष्टान्तः अनुपपत्तिः। सिद्धांत सेस नो रज्जु सर्पादि विकल्पनाय, नो विकल्पनाय निरास्पदत्वात् अनुपपत्तिः। ऑल द इल्यूजन्स, ऑल द सुपर इम्पोजिशन्स, लाइक स्नेक on the rope, various illusions on the rope, all these things are niraspadatvat anupapattihi iti pratyuktam. We already dismissed, not uktam, pratyuktam, dismissed in the past, that without the substratum none of the illusions are possible. So all the vikalpanas, all the agitations, etc., snake, etc., vikalpas, etc., illusions, they cannot exist without the substratum. This we have already dismissed. But now, Acharya says, katam ujjivayasi etat. Again, why are you bringing back that question, raising that question again? Katam ujjivayasi? The dead answer, actually, answer was given, the dead question became dead question. We already answered. Why are you bringing it back to life and raising the same question? How come? Because here again he is bringing the old, already dismissed question. That's what Siddhanti says. I already told you, without substratum illusion is not possible. Now, so therefore Siddhanti says it is a useless doubt. We already explained it. Now, idea is, even if Advaita is not Pramana Siddha, for example, analysis we are talking about. Tumhara doubt kya tha? Advaita is apramanikam. After duality, there is no Pramana, means to know, to establish there is non-dual substratum. It could be shunya. This is what opponent says. Now, Acharya said, I already answered this question, that the illusion
is not possible without a substratum. Idea is that your question, the Advaitam is apramanikam, even you consider Advaita is not pramana, apramanikam, Advaita has not got any pramana to prove, even then you cannot fulfill Shunyavada. You cannot arrive at a conclusion, since Advaita is not proved, it must be Shunya. Aisa nischay par bhi aap tum pahunch nahi sakte. Abhi kya rahe gaya? Substratum Advaitam, Advaitam apramanikam, Purva Pakshi said. Iska koi praman nahi hai. But idea is, even if you say, I am talking of notes. Notes means thoughts. Other points on this. Okay, apramanikam maante hai. Chalo, theek hai. Advaita is apramanikam. Maan lete hai. To tu kush ho gaya? To advaitam apramanikam, iska matlab shunyavad ho gaya? Shunyavad ka, you ek nischay par tum ye nahi pahunch sakta, ki ye shunyavad hai. ये शून्य है, बिकॉज अद्वैतम अप्रमाणिकम. इसका मतलब, सिंस अद्वैत कैनॉट बी प्रूव्ड, नॉन ड्यूअल नेचर कैनॉट बी प्रूव्ड डायरेक्टली, सो इट इज शून्यवाद. ऐसा निश्चय पर तुम पहुंच नहीं सकते हो. अद्वैत मे नॉट बी प्रूव्ड थ्रू एनी प्रमाण, बट इससे खुशी मत हो जाओ. डोंट बी हैप्पी विथ इट, इवन इफ आई एक्सेप्ट द प्रपोजिशन ऑफ यूवर्स. But you will not, you cannot prove Shunyavada. How? Because Shunya is not Swatasiddha. It cannot be, it is not Swatasiddha. Shunya is not self-existent to prove its own existence. Duality is removed and what is remained is Shunya. Shunya is Suspatam, Sputam, very clearly Swatasiddha. It is clearly seen when duality is removed, shunya is the result and which is experienced. Aisa tum ek nischay par pahunchne, because shunya is not proven, its existence cannot be proved by itself. It is not swatah siddha, nor shunya cannot be inferred through any effects of shunya. Because nihilism, shunya means nihilism, absence. Absence cannot be inferred through any of its effects, effects of absence, karya. Like karyanumeya, ab maya ko bolte hain. So there is no karya for nihilism. Effects of nihilism, at least anuman lagakar, ye shunya ho sakta hai. Iska karya bhi nahi hai, kyunki abhava means absence. From the absence, no bhava can come. No effects can come. So you cannot see any karya effect and say that because of these effects, ye sara sara ka karya, iska karan shunya ho sakta hai, kyunki ye sab karya hum dikh raha hai, hame dikhai pad raha hai. Aisa kehna mushkil hai, kyunki shunya ka koi karya nahi hota. सूर्य से कोई चीज उत्पन्न नहीं होती, तो अनुमान लगाकर उसका प्रमाण नहीं लगा सकते हो. स्वतः सिद्ध, वो स्वतः सिद्ध भी नहीं है. तो कहने का मतलब क्या है, यदि हम आपको, आपके सिद्धांत को मानते हैं कि अद्वैतम अप्रमाणिकम, इसका मतलब ये नहीं कि शून्यवाद अपने आप के सामने अपने आप प्रकट होके ये शून्यवाद तो रह गया. ये भी नहीं, इसका भी प्रूव करना, इसका अस्तित्व या शून्य का अस्तित्व कहाँ रहता है. शून्य माने अभाव, तो यू कैनॉट प्रूव अभाव ऑल्सो. देयरफॉर शून्य कैनॉट बी इन्फर्ड थ्रू एनी कार्य इफेक्ट्स. शून्य इज नॉट स्वतः सिद्ध, सेल्फ प्रूवन इट्स ओन एग्जिस्टेंस. इसका अस्तित्व ही नहीं है. तो ये तो एक ऐसा कहोगे कि अद्वैतम अप्रमाणिकम, तो देयरफॉर शून्यमेव,
ये तुम्हारा सिद्धांत भी गलत है। ठीक है, सो शून्य अद्वैतम इज ओके, मे नॉट बी प्रूव्ड थ्रू एनी प्रमाण, बट लुकिंग एट ड्यूअलिटी यू कैन नॉट इन्फर शून्य। अब झगड़ा कहां हुआ? अधिष्ठान रूपेण किम भवति, अस्तिवा नास्तिवा, अस्तित्वम या नास्तित्वम। तो ये सारा का कार्य भाव है, भाव अभाव से निकल नहीं सकता, तो यू कैन नॉट प्रूव थ्रू कार्य ऑल्सो एग्जिस्टेंस ऑफ निहिलिज्म इज नॉट प्रूव्ड, इट इज नॉट स्वतः सिद्ध, सेल्फ प्रूवन इन इट्स ओन एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस ही नहीं है इसका, इट कैन नॉट बी प्रूव्ड। सो लुकिंग एट ड्यूअलिटी यू आर आर्ग्यूइंग दैट ड्यूअलिटी हट गया तो शून्य रह जाता है, यू कैनॉट प्रूव इट, इवन यू टेक इट फॉर ग्रांटेड दैट अद्वैतम इज अप्रमाणिकम, बट दिस यू कैनॉट अरेव इट। तो इसका तो समझने के लिए क्या है, वी मस्ट एक्सेप्ट इसके पीछे शून्य नहीं हो सकता, ये सारा का सारा द्वैत जगत जो प्रतीत हो रही है हमारे सामने आंखों के सामने, ये शून्य का कार्य कभी भी नहीं हो सकता। तो भाव का ही हो सकता है, और भाव सिद्धि के लिए जो अद्वैत सिद्धि के लिए अप्रमाणिकम, तो ठीक है हम लोग इसके इसका चर्चा बाद में करेंगे, पहले हम आपसे ये कहेंगे कि इसके पीछे शून्य का होना असंभव। देखिए तो चले फिर शून्य का अभाव हो गया, माने शून्य का कोई कारण है ऐसा कुछ हम निर्णय पर नहीं पहुंच सकते, इसीलिए इस द्वैत प्रपंच को देखकर ही हम अद्वैत को मानना पड़ेगा। देखिए यदि इस द्वैत सारा का सारा द्वैत कार्य रूपेण यदि मानते हैं हम, इसके पीछे जो कारण है वो अद्वैत ही हो सकता है, वो भी कभी द्वैत नहीं हो सकता, दूसरा परिच्छिन्न वस्तु कोई नहीं हो सकता। यदि परिच्छिन्न हो गया फिर इसका अधिष्ठान क्या है, पर ये दोनों कहाँ हैं, किस में है, ये दो माने जो द्वैत हम दिखाई हमको दिखाई पड़ रहा है वो द्वैत प्रतीति, सारा का सारा द्वैत प्रतीति। यदि हम इसके पीछे जो अधिष्ठान यदि परिच्छिन्न वस्तु यदि मानते हैं तो ये वो भी परिच्छिन्न हो गया, द्वैत भी परिच्छिन्न हो गया, दो परिच्छिन्न वस्तु दो चीज हो गए, ये द्वैत है दूसरा इसका अधिष्ठान परिच्छिन्न, फिर ये दो किस में है, इन दोनों का अधिष्ठान कौन है, क्या है, उसका अधिष्ठान यदि तुम कहोगे दूसरा परिच्छिन्न वस्तु फिर उसका अधिष्ठान क्या है, ये अनावस्थ दोष हो जाएगा, इनफाइनिट रिग्रेस, यू गो गो बैक एंड बैक एंड बैक एंड बैक, यू विल नेवर एवर एट ए कंक्लूजन। तो द्वैत प्रपंच को देखते ही इसके पीछे अद्वैत को हम मानना पड़ेगा। अच्छा इसके लिए पूर्व पक्षी बोलते हैं, सो व्हाट इज आंसर, अप्रमाणिकम अद्वैतम शून्यवाद पर हम पहुंच जाते हैं, इस शंका को सिद्धांति ने आचार्य जी ने बताया, न रज्जु सर्पादिवत सद रज्जु सर्पादि विकल्पनाया निरास्पदत्वात् निरास्पदत्वात् अनुपपत्ति ही इति प्रत्युक्तम एतत् कथम उज्जीवयसि इति, ऑलरेडी बीन डिसमिस्ड योर डाउट, अगेन वाई आर राइजिंग दिस डाउट अगेन। इसके लिए पूर्व पक्ष तो मानता नहीं,
वो छोड़ेगा नहीं। वो बोलते हैं रज्जुरपि सर्प विकल्पस्य आस्पद भूता विकल्पिता एव इति दृष्टांत अनुपपत्ति। सर ही सेज द रोप विच यू हैव इमेजिनड टू बी द सबस्ट्रेटम ऑफ द स्नेक दैट रोप इटसेल्फ इज एन इल्यूजन योर इल्यूजन। Therefore, your drushtanta is not fitting here. हमारा सिद्धांत क्या कहता है हम बताते हैं। सो रज्जुरपि सर्प विकल्पस्य आस्पद भूता विकल्पिता एव इति दृष्टांतः अनुपपत्तिः। अब क्या बोलते हैं Therefore, this analogy, what you give is not proper. What is the guarantee that rope about which you are talking about that it cannot be another illusion? ये बताओ। So पूर्व पक्षी का क्या है सर वो कहते हैं कि सर आप मेरा बात तो सुनता नहीं ठीक से, मेरा प्रश्न पूर्ण खत्म होने से पहले आप जवाब देते हो। हमारा ये सिद्धांत है, क्या है सिद्धांत, जो आप रज्जु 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 पकड़ के बैठे हो वो रज्जु भी दूसरी तरह का एक विकल्प ही है, विकल्प वो भी एक इल्यूजन। सो क्योंकि क्या हुआ, हाँ इल्यूजन इज बॉर्न आउट ऑफ इल्यूजन, ये तो सब मानते हैं। एक भ्रम से दूसरा भ्रम का उत्पन्न होता है कि नहीं होता है। पहला सांप एक भ्रम देखा फॉर एग्जाम्पल, भ्रम इल्यूजन डिल्यूटेड दैट देयर इज स्नेक हियर, तो उसके उसमें पीछे वो भ्रम से दूसरा भ्रम काटेगा तो अनदर भ्रम काट लिया, फेवरिशनेस स्वेटिंग फियर, एक भ्रम से दूसरा भ्रम। मेंटली ऑल्सो यू थिंक सो मेनी भ्रमास। सो वॉट वी से इज दैट illusion is born of illusion and this illusion to illusion parampara continues. क्या बड़ा अस्तित्व अधिष्ठान करके बैठे हो आप, देखिए कितना इंटेलिजेंट होना चाहिए ऐसा प्रश्न पूछने के लिए भी। पूर्व पक्ष वो भी शास्त्र पढ़ा, वो भी सोचता है। दैट इज वाई स्टडी ग्रुप में इस तरह के यदि हम सोचते हैं मजा आएगा, क्योंकि इल्यूजन और इल्यूजन। सो देयर इज नो नीड फॉर एनी आस्पद आर सपोर्ट। सपोर्ट की क्या जरूरत है, रज्जु एक ब्रह्म है, रज्जु से सर्प दूसरा भ्रम निकला, सो रोप ऑल्सो इज योर इमेजिनेशन बिकॉज सर्प के पीछे बिहाइंड द स्नेक देर इज रोप, इट दिस रोप इट इज योर इमेजिनेशन योर क्रिएशन। You are seeing only snake. It is your imagination that there is something substratum called rope. पहले तुमने क्या देखा, फर्स्ट सांप को देखा, यू सा स्नेक। स्नेक को देखने के बाद अनुमान लगाकर यू इमेजिन्ड रोप। So the question is, when you are seeing snake, rope is not seen. When you are seeing rope, snake is not seen. अब ये बताओ, इन दोनों में क्या अधिष्ठान हो सकता, क्या अध्यस्त है, ये बता सकते हो तुम? जब स्नेक दिखती है आप कहते हैं अधिष्ठान रज्जु, जब रज्जु दिखती है तो रज्जु का अधिष्ठान सांप भी हो सकता है,
Paraspara. So, what is Adhisthana substratum? Well, what is Adhyastha superimposed? You imagine the rope. When you see rope, snake is not seen. When you see snake, rope is not seen. When you see snake, you imagine rope to be the substratum. When you see rope, you can imagine snake to be the substratum. In these two illusions, when your two illusions are seen, now what is substratum and what is superimposed? So what we are telling is that rope itself is an illusion, imagination of yours. Some forces are there in the universe, some forces, they keep on changing matter in different proportions, in different laws. There's self-automated system which is running without any substratum or concept of Ishwara. Ishwara ka astitva iske piche lane ka koi jaruri nahi hai. Even today, there are so many scientists. Why even today? As long as Sushti is there, all Siddhantas, theories would exist. There are certain some laws are there, they are self-explanatory in the universe. One of the old timer, nuclear scientist, Raja Ramanna. So we were long back. He believes in God and all, but not from scientific point of view. So when we had a meeting somewhere in one of the big auditorium with another Mahatma, Swami Ranganathananji also was there on dais, in Ramakrishna, but he called him, 25, 30 years back. So somebody in the audience, very vibrant and reactive, why you people don't believe in God, scientists don't believe in God, there is emotional. They coolly replied, there are certain laws in the universe, there are certain functions in the systems, where we don't have to bring the concept of God at all. They are self-explanatory and they function on their own. Therefore, there is a proposition in some of scientists that we need not believe in the concept of God. उसका लॉजिक तरीका समझाने का वो अलग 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 रीति है. But they have their own, their limited approach, limited thinking and limited conclusions. Personally, he is not talking about. Scientifically, he said, this is the thing. If he's totally an atheist, he would not come and share with us his platform with Swami in the two ashram argument. So this is how Siddhantis are there. So one illusion leading to other illusion. There is no necessity to prove there is a substratum or Ishwara. There is a system works. How they came into operational? Some other previous cause. So, Siddhanta, the Purvapakshi said, therefore your example is not correct. Why? When rope itself is your imagination, how can you say that rope is a substratum, or the substratum of the duality is Brahman, that itself is your imagination? Siddhanti says, no. Vikalpana akshaye avikalpitasya avikalpitatvad eva sattva upapattehe. This is the thing. Not so, Baba. Vikalpanakshaye. When the illusion is destroyed, avikalpitasya avikalpitatvat eva sattva upapattehe. Avikalpitatvadeva. Meaning, avikalpita, that is, avikalpitasya means non-illusory existence. Not kalpitasya, avikalpitasya. It's not your vikalpana. So avikalpitasya sattva, meaning non-illusoriness of existence. Meaning that existence I am talking about
is not an illusory existence but non-illusion. So avikalpitasya, so vikalpana kshaye, when all the vikalpas, illusions are gone, avikalpitasya, there is some remains, some non-illusoriness of existence remain. This is a bhavarupa. Dvaita jagat also is existing in front of us in the form of names and forms, but they are changing. Adhishtana jo hai, it is not undergoing any modification. So it is avikalpitasya avikalpitatva, that non-illusory existence, it continues to exist. Why? Avikalpitatva, since it is non-illusory, that avikalpita vastu is there. It is not kalpana, it is some substratum that continues to exist because it is not a kalpana. Avikalpitatvat sattva upapattehe. So the substratum is not an imagined one, it continues to exist. See, rajju sarpavad asattvam iti chet. Now, before that, we'll see again. So this analysis we'll see again. What he says, Acharya says, that there is non-illusory existence and it is not non-illusory because it is not undergoing any modifications. It is non-illusory, it continues to exist even after the destruction of all other superimposed illusions. That is the meaning. इसका मतलब क्या है? अब देखिए, पूर्व पक्षी कोटेड एन एग्जाम्पल सेइंग दैट दिस दृष्टांत इज नॉट करेक्ट व्हाट यू मेंशन्ड बिफोर वी सॉ नाउ. सिद्धांत सेज ये कोई जरूरी नहीं है कि जो उदाहरण हम देते हैं इट शुड सपोर्ट योर सिद्धांत. ये एग्जाम्पल should not lean in favor of any theory. Example should indicate some kind of an empirical, through an empirical experience as an example is taken. An empirical experience as an example it is taken, which is universally accepted. In that empirical example, there should not be any doubt. If example itself is leaning towards one siddhanta, then that example stands as not a correct one. उदाहरण, किसी एक मत के पक्ष में झुकना नहीं चाहिए. अब दो लोग बात कर रहे थे, सो किस तरह का उदाहरण लेना चाहिए जो सामान्य रूपेण दोनों के लिए लागू है. Which is a should be a famous example known to everybody, and there should not be any ambiguity in the example. There should not be any provision to draw their own conclusions looking at the example. So there should not be any provision, a scope. तो ऐसा एग्जाम्पल को लेके उदाहरण के रूप में दिया जा सकता. आई होप यू आर थक गए क्या सुनते सुनते, ऐसे लग रहा है मुझे. दो मत विभेद वाले बैठे हैं, ये एक अपने पक्ष के मत के अनुसार जो उदाहरण लेते हैं वो उदाहरण लेना, दूसरा अपने मत के पक्ष के अनुसार जो उदाहरण, तो बात बनता नहीं. दिस नॉट सिद्धांति. आचार्यों का एक ही लाइन में जो दिया जाता है ना, आचार्य जी भाष्य इज ओनली दिस मच.
बट किसी का एक एक्सपीरियंस के साथ जो अनुभव के सारा का सारा जीवन भर का या तो कई साल का वर्षों का अनुभव पीछे रखते हुए यदि कोई व्यक्ति एक वाक्य रूपेण अपना अनुभव बता दिया समझो, उस वाक्य को पढ़ने वाला कभी भी इसको समझ में नहीं आता इस वाक्य के पीछे कौन सा कितना गंभीरता है, उसका डेप्थ क्या है, गहरे क्या है, तो वो कभी समझ में नहीं आता। इतना आसान नहीं है। जो सारा उसका जीवन की चरित्र पढ़ लिया हो, उनके जीवन में जो जो हुई है सारे का सारा बात निक्षिप्त रूप से पूर्ण रूप से समझ में आ गया हो, ऐसा व्यक्ति यदि उस व्यक्ति का किताब में या न तो अपने प्रवचन में कोई एक वाक्य अपने अनुभव के आधार पर दिया हो, उस वाक्य को जो व्यक्ति उनके बारे में पूरा जानकारी लिया उसी को यह समझ में आता। सो आचार्य जी का एक एक शंकर भाष्य में महात्माओं का ये मत है, एकाभिप्राय, इसमें कोई मतभेद नहीं है कि आचार्य जी के भाष्य में चाहे ब्रह्मसूत्र हो या उपनिषद भाष्य हो, गीता भाष्य हो, जो भी है प्रस्थानत्रयी में एक अक्षर भी निकाल नहीं सकते, एक अक्षर भी जोड़ नहीं सकते, इतना परफेक्ट। आचार्य शंकर इतना परफेक्ट। सो सिद्धांत सेज अंडरस्टैंडिंग इज दैट एग्जाम्पल शुड बी फेमस वन, एंड रोप एग्जाम्पल आप ले लेंगे। रोप इज रियल एंड वी ऑल नो दैट, रिलेटिव रियलिटी की बात करते हैं तो रिलेटिव रियलिटी में रोप इज रियल एंड स्नेक इज सुपर इंपोज एंड इज अनरियल। तो यहां पे क्या, व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज दैट जस्ट एज रोप इज रियल एज अ सबस्ट्रैटम एंड द स्नेक विच इज सुपर इंपोज ऑन इट इज अनरियल, सिमिलरली ये सारा का सारा विश्व जो है अद्वैत वस्तु में अध्यस्त है, ये बात समझाने के लिए ही उदाहरण दिया जाता। अच्छा, सो नाउ देखिए, ऑल द मॉडिफिकेशंस मस्ट एंड इन देयर ओन सोर्स, दैट इज व्हाट इज साइंस ऑल्सो सेज, द होल यूनिवर्स हैज कम फ्रॉम सम सेंटर पॉइंट and merges back into that whole. They say in the infinite space, empty space, within that in the empty space only universe is born. When universe is destroyed, into that space alone merges. That is, the cycle is completed. So every modification will end in its own source. आपको मेहनत करने की कोई जरूरत नहीं है, अपने आप वो नेचर लॉ है। ये पृथ्वी से मिला हुआ शरीर पृथ्वी में जाएगी, अव्यक्त रूप से आया हुआ जीव व्यक्त रूपेण कुछ साल रहकर फिर अव्यक्त रूपेण अव्यक्त में जला जाएगा। अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्त मध्यानि भारत अव्यक्त निधनान्येव तत्र का परदेवना। अव्यक्त से आया फिर अव्यक्त में चला जाता है। सो एवरीथिंग एंड्स इन देयर ओन सोर्स। आप यदि कहोगे वो सोर्स ऑल्सो सब्जेक्टेड टू मॉडिफिकेशन, तब हम क्या कहते हैं, माने दैट मॉडिफाइड मॉडिफाइंग सोर्स विल एंड इन इट्स सोर्स विच इज अगेन चेंजलेस वन, उसका सोर्स में अंत चले जाएगा।
विकल्प माने मॉडिफिकेशन, मॉडिफिकेशन उत्पत्ति कहां से हुई, इसका सोर्स कहां, मूल क्या है, ये है नियम है कि सारा का सारा विकल्प अपने सोर्स जो है मूल में ही प्रवेश होके वहां पे फिर शांत बैठ जाएंगे। देयरफॉर इन दिस वे ऑल द चेंज मस्ट डिसअपियर, डिसअपियर व्हाट इन चेंजलेस, एंड दैट चेंजलेस दी चेंजलेस देखिए महाराज, बॉडी इज चेंजलेस विथ रेस्पेक्ट टू कोल्ड एंड कॉफ, कोल्ड एंड कॉफ ऑफ द बॉडी फ्रॉम वेयर इट हैज सोर्स एंड द सोर्स हैज कम फ्रॉम डिस्टर्ब्ड हेल्थ कंडीशन ऑफ द बॉडी। तो व्यक्त आ गया, व्यक्त हुआ कोल्ड एंड कॉफ, देन व्हेन वेयर विल दिस कोल्ड एंड कॉफ मर्ज इनटू अगेन इनटू द प्री हेल्थ कंडीशन्ड स्टेट मोड। ये तो मानते कि सिंपल चीज है, मान लिया ना, बट बॉडी इटसेल्फ इज सब्जेक्टेड टू चेंज। सो ये रिलेटिव चेंजलेस बॉडी में स्मॉल रिलेटिव अनदर रिलेटिव चेंज इज मर्ज्ड, सो द बॉडी इज रिलेटिवली चेंजलेस विथ रेस्पेक्ट टू कॉफ एंड कोल्ड विच कम एंड गो, बट बॉडी इटसेल्फ इज चेंजिंग विथ रेस्पेक्ट टू समथिंग एल्स। ऐसा आप जाओगे एक पर पहुंचना चाहिए, बिकॉज ऑल द मॉडिफिकेशन मस्ट एंड शुड एंड इन द चेंजलेस, सारा का सारा विकल्प, तो इसका अंत यू कैन नॉट से अनावस्था दोष। तो सारा का सारा चेंज दी चेंजलेस को ढूंढते माने ऑल चेंज इज बीइंग मर्ज्ड इन इट्स सोर्स, दैट सोर्स अगेन इफ इट इज चेंजिंग सब्जेक्टेड टू चेंज इट इज मर्ज्ड इन इट्स सोर्स, लाइक कोल्ड एंड कॉफ डिस्कवर्ड द सोर्स इज द बॉडी, द बॉडी हेल्थ से डिस्टर्ब्ड हेल्थ, सो इट रीगेन्ड हेल्थ, so it merged back again into its original state of undisturbed mode, like normal flora of bacteria in the body, they are in normal flora because they are normal in their condition, if they become abnormal it is called disease, bilkul bacteria nahi hai sharir mein to aap jee na sakta, but bacteria is they are not limited in their own condition, number one they grew in number and they started disturbing other parts of the body which is not their limits, then it is called disease। sara ka sara vikalp jo hai changeless mein merge hona chahiye, ultimately the changeless must be there, so the changeless ultimate changeless kaun hai, that is you। This thought will be explained. So keep on questioning. Idea is, where did this modification come from? ये अभी विकल्प हो रहा है, इसका विकल्प का क्या मूल है, इसका मूल वो है तो उसका वो भी विकल्प है, and then one thing you will read, the changeless where you cannot deny it, that is you alone, that is aham rupena, not ahankara rupena, aham apetakam nijavibhanakam mahadidantaporamana vagiyam, this ahankara also goes away, ultimately the shuddha tattva remains, that is the changeless। But you know
Therefore, Acharya replied, Bhaiya, ये विकल्प विकना विकल्पनाक्षये अविकल्पितस्य अविकल्पितत्वादेव. There is अविकल्पितम्. There is something called changeless. That is non-illusory. Why it is non-illusory? Because it is changeless. Since it is remaining changeless, that is the existence. But then, this fellow is not leaving. Purvakshi says, Rajju Sarpavad Asatvamiti Chet. Rajju also, like Sarpavat, Asatvamiti Chet. The non-dual also is unreal. Mera baat ye baat, you are not answering my question. Aap the changeless kehte ja rahe ho. But meri baat kya hai, Rajju Sarpavad Asatvamiti Chet. Like the snake imagined on the rope, this non-dual itself is unreal. Acharya says, na ekantena avikalpitatvad avikalpita rajvamshavat prak sarpa abhava vijnanat. Acharya says, Siddhanta says, no, it is not possible. Why? Because ekantena avikalpitatvad avikalpitatvad avikalpita rajvamshavat. There is, in any illusion, a composition. Composition of three factors. What are they? Substratum. Without substratum, you cannot see illusion. So, illusion, second factor on that. Substratum. And third is drashta. Seer of it. बाद में पता लगेगा कि दिस सबस्ट्रैटम एंड द सीयर इज वन एंड द सेम. दैट इज ए डिफरेंट विचार ऑल टुगेदर. द्रष्टा इज नॉट ए सीयर एज ए वृत्ति रूपेण बट दृंग रूपेण दृग. एनीवे, तो द्रष्टा एक दो देखने वाला. तीन चीज हो गई कि नहीं? देखने वाला भी दो तरह के देखने वाले. वन इज अ परिवर्तनशील अहंकार युक्त बुद्धियो वृत्तिरूपेण तिष्ट्वा यो पश्यति सर्वाम इदम इदम सर्वम. दैट परसीवर विच इज चेंजिंग इज नोशन एंड ऑल संसारी. बट दिस अदर वन हु इज रिमेनिंग कॉन्स्टेंट एंड नोटिसिंग इवन दिस फेलो. सो क्षेत्रज्ञम चापि माम विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत. The little knower with respect to a particular object, and the knower who is a knower of all the knowers. So, ekantena avikalpitatvat, because non-dual self remains, so exists eternally. Ekantena avikalpitatvat. How? This avikalpitatvat. Avikalpita rajvamshavat. How it is existing? Just as a rope is existing. Beautiful. Rope is a constituting factor. Avikalpita rajvamshavat. There is a factor of rope. In the illusion may, there is a kalpana, that is a two things suppose you take. Drashtatvaihi. One component is changeless, other is changing in illusion. In the rope and a snake. The one component of the particular illusion, because without rope you cannot see snake. So snake when you are seeing, there are two things are involved. One is changeless and the changing one on it. Usme one component is changeless. One factor is changeless. Other factor is changing. Now, just as a changeless factor in an illusion. See, idea is avikalpita rajvamshavat. Like a rope,
constituting, just as a rope, constituting a factor in the illusion. That rope is not an imagined entity, it is an unimagined entity. See, avikalpitam it is. Rope is not kalpitam, it is avikalpitam. Sarpa is kalpitam. Usme, but what is that now? When is this existing? This rope, which is substratum of the snake, is existing when? When what? Rajvam Shavat. Prak sarpa abhava vijnanat. Sarpa abhava vijnanat prak. When it is existing? Even before the knowledge of the non-existence of the snake. There is knowledge is there. So, non-existence of snake ka gyan hua. Ye snake nahi hai. That means what? Jab knowledge of the snake is gone, non-existence of, the knowledge of the non-existence of snake. Sarpa ka abhava ka gyan. Sarpa abhava ka gyan. हुआ आपको, बट सर्प अभाव का ज्ञान होने से पहले ही रज्जु था उधर. इसका मतलब यह नहीं है जब सर्प का ज्ञान का अभाव हुआ तब रज्जु वहां प्रकट हुई. कितना मेहनत कर रहे हैं ना, आपको सुनने में इतना रगड़ रहे हैं, मन में तो बहुत मुश्किल हो रहा है. अब देखिए डाउन द जनरेशंस गुरु परंपरा में इतना मेहनत करके, उनके लिए तो अनुभव हुआ, जिनका अनुभव हुआ वो तो सरल सीधा साधा बात है. और क्या है, न निरोधको न उत्पत्ति, वो ये बड़ा बड़ा गौड़ पदाचार्य लिख दिया बस. इत्येषा परमार्थता, न च साधक न बद्ध न मुक्त न मुमुक्षु न निरोध न च उत्पत्ति, इत्येषा परमार्थता. बता तो दिया. अभी हमारा डलेस्ट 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 इंटेलेक्ट्स को हमको ऐसा श्रेष्ठ ज्ञान बिठाना बुद्धि में, बिकॉज व्यास भगवान सेड नो भागवत में मंद बुद्धयः मंदभाग्याः कलयुग में. जब भगवान शंकराचार्य जी जब भाष्य लिखते समय उन्होंने सोच लिया होगा कि ये तो सीधा साधा बात, इतना बढ़िया भाष्य मैं लिख रहा हूं, जो पढ़ेगा उनको आसानी समझ में आ जाएगा. अब भाष्य के ऊपर भाष्य, कितने भाष्य के ऊपर भाष्य के ऊपर भाष्य, ब्रह्मसूत्र के ऊपर एक भाष्य आचार्य जी का, आचार्य जी का भाष्य के ऊपर विवरण, फिर भामती, सो मेनी थिंग्स आर देयर. सब सीधा उनको समझने के लिए इसको, उनको इसको समझना, वो समझ उनका भाष्य समझ में, उनका समझ मिलेगा आपको. किताब एक पंक्ति आचार्य भाष्य, इनको भाष्य समझने समझाने के लिए, दूसरों का उनका भाष समझाने के लिए, नीचे और तीसरा आदमी का उनका सब भाषा, फोर्थ वाला. ये सब होते हुए हमारे लिए एक टीचर चाहिए जो लगातार लगातार धीरे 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 समझाने वाला, कि नीचे से आना है डिंग डिंग डिंग, बहुत मुश्किल है. मैं आपकी बात में नहीं कह रहा हूं, मेरे बात मैं कह रहा हूं अपने के बात. ये मंद बुद्धि में इतना ज्ञान बिठाना, बेचारा गुरुओं को कितना मेहनत कर रहे हैं वो अभी भी इस वक्त भी. दैट इज वाई गुरु की कृपा इतनी कृपा है. गुरु तत्व के जो हमेशा इज प्रेजेंट, एवर प्रेजेंट. सो
आचार्य तो बता दिया बस वन एकांत न अविकल्पितत्वाद अविकल्पित रज्वंशवत प्राक सर्प अभाव विज्ञानात हो गया बात। इसका मतलब क्या है, बिफोर द नॉलेज ऑफ द नॉन एग्जिस्ट सर्प अभाव विज्ञानम, बिफोर द नॉलेज ऑफ द नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ द स्नेक इटसेल्फ द रोप वाज प्रेजेंट। इसका मतलब क्या है, तुम क्या सोच रहे हो एक भ्रम से दूसरा भ्रम निकला, अरे बेवकूफ बाबा, इट इज नॉट ए रोप इज नॉट फ्रेशली क्रिएटेड एज सून एज द स्नेक हैज डिसअपीयर्ड फ्रॉम योर कॉग्निशन। माने सर्प अभाव विज्ञान से पहले ही रोप था, अरे बाबा रोप था इसलिए सर्प को देख रहा है तू, ठीक है बाकी आप सोचना पड़ेगा आपको। सो और एक बात है, क्या है, चलो ठीक है आप इतना परेशान कर रहे हो बेचारा, वो पूर्व पक्ष से कह रहे ठीक है, बट देखें दूसरी बात मैं कहता हूं क्या, अनरियल करके बैठे हो तुम, ये भी इल्यूजन वो भी इल्यूजन ये भी इल्यूजन ये भी नॉन रियल वो भी नॉन रियल करके जो देखने वाला है वो भी नॉन रियल है। ठीक है मान तो लिया बाबा सर्प भी ब्रह्म है रज्जु भी ब्रह्म है, इन दोनों दोनों ब्रह्मों को देखने वाला वो भी ब्रह्म है क्या, वो तो नहीं हो सकता। This thought we will take up tomorrow. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Avasishyate Om Shanti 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 Harihi Om Sri Gurubhyo Namaha Harihi Om Sadgurunath Maharaj Ki Jai।